दोस्तों, मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। आशा करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती होंगी। तो चलो नेक्स्ट इस वीडियो को शुरू करता हूँ और जो भी चीज़ें हैं मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को देखने के बाद लाइक नहीं की है, शेयर कर दीजिए। ऐसे ऐसे न्यू अपडेट्स और अनबॉक्सिंग और वाइन्स वगैरह मैं लेके आता रहता हूँ अपनी इस चैनल के ऊपर। तो दोस्तों, आज से कुछ 4 दिन पहले मैंने अमेज़ॉन से बोया MM1 माइक जो था वो ऑर्डर किया था। कुछ वीडियो के अंदर मेरी आवाज़ की जो क्लैरिटी थी वो बिल्कुल अच्छी नहीं थी। ज़्यादा कमेंट आए थे कि सर आपकी वीडियो जो है वो आवाज़ अच्छी नहीं है, आवाज़ क्वालिटी जो है आपकी बहुत ज़्यादा बेकार है। इसलिए मैंने आज जो है वो अमेज़ॉन से जो है वो बोया MM1 का माइक जो है वो परचेज़ किया है। तो आज हम अपने इस चैनल पे इस वीडियो के अंदर जो है वो अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो चलो देखते हैं। तो चलो दोस्तों, आज हम इस बॉक्स को जो है वो अनबॉक्सिंग करने के लिए जा रहे हैं और देखते हैं इसके अंदर है क्या क्या। तो चलो पहले इस बॉक्स को जो है अनबॉक्स करते हैं। तो दोस्तों, खुल चुकी है इसकी एक प्लेट, जिसके अंदर हमें सबसे पहले एक बुक मिलती है इसके इंस्ट्रक्शन के लिए। और ये केयरफुली इंस्ट्रक्शन जो है वो पढ़े जाएं, तभी आपको पता लगेगा कि कैसे यूज़ होती है। तो चलो इसको अभी हम रखते हैं साइड में और आगे का देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या चीज़ है। सबसे पहले जो इसके अंदर आता है वो ये है कि इस पे एक मिलता है फरी विंडशील्ड। तो जिसे हम ये कहते हैं, ये फरी विंडशील्ड है और ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, आप देख सकते हो। ये रही। तो इसको अभी हम रखते हैं साइड में। और दूसरा जो इसका आता है माइक्रोफोन, तो वो आप ये देख सकते हैं, ये एक छोटा सा माइक्रोफोन इसके साथ आया है। तो मैं इसको अगर जूम करके दिखाऊं तो ये देखो, छोटा सा। एक ये भी साइड हम रखते हैं। उसके बाद जो आता है वो हमारा आता है शॉक माउंट। ये जो है ये इसके ऊपर लगता है, जो माइक है ये इसके ऊपर फिट होता है ऐसे करके। तो फिलहाल जो ये है इसका एक माउंट ही है ये। तो ये भी हम साइड रखते हैं। और उसके बाद जो आता है 3.5 mm की ऑडियो जैक है, जो कि ये माइक्रोफोन और टैबलेट्स और इन सब में लगती है, ये देख सकते हैं आप। और ये एडजस्टेबल है, ये लाइक दिस। तो फिलहाल इसको भी हम साइड में रखते हैं और नेक्स्ट चीज देखते हैं और इसके अंदर क्या है। और एक इसके साथ ये है 3.5 mm, ये सेम जैक है, बट ये ऑडियो जैक है। ये जैसे आपके DSLR और XYZ इन सब चीज़ों में लगती है, जैसे आईफोन हो गया, DSLR हो गई और टैबलेट्स वगैरह हो गई, ये उसके अंदर यूज़ होती हैं आपकी। इसे भी हम साइड रखते हैं। और इसके साथ एक और छोटा सा कवर आता है, जो कि ये सबको प्रोटेक्ट करके रखता है। ये इसके अंदर रख सकते हैं सारा का सारा। जैसा आप देख सकते हैं, ये बोया माइक है और इन्हीं के साथ ये आया है। और अगर मैं बात करूं इसके केबल की, ये TRRS केबल जो होती हैं वो स्मार्टफोन, टैबलेट और मैकबुक में लगती हैं। तो जो कि ये वाली है TRR केबल। और अगर मैं बात करूं खाली TR केबल की, तो वो ये है, जो कि आप देख सकते हो, ये कनेक्टर है। ये DSLR और आपके फ़ोन वगैरह में लगती है। ये एक बुक थी जिसमें से ये पहले केयरफुली आप पढ़ें इसके क्या फीचर्स हैं। ये देख सकते हैं आप, इसके पूरे फीचर देख सकते हैं। जो ये दिखा रहा है, ये 1 नंबर पे इसके फर हैं और 2nd नंबर पे माइक्रोफोन और 3rd इसका जो है वो ये है। 4th जो है ये माउंट है और 5th जो है ये केबल है, TRR केबल। और 6th जो है ये इसका 3.5 mm जैक है। और 6th जो है वो ये है TRR केबल, TRS केबल। और ये 3.5 mm की 7 जैक है। तो ये थे सारे इंक्लूडिंग जो इसके साथ बोया माइक के साथ एक बॉक्स के अंदर आते हैं। अब हम बात करते हैं आगे 3.5 mm की जो TRRS केबल है, जो कि आपको ये वाली दिखाई दे रही है, ये वाली वो ये है। वो आप स्मार्टफोन और टैबलेट और मैकबुक में, मैक में लगा सकते हैं, ये वाली। और अगर मैं दूसरी केबल की बात करूं
3.5 mm TRS कनेक्टर की। तो ये जो है हम कैमराज में जो रिकॉर्डिंग, ऑडियो रिकॉर्डिंग करते हैं और वीडियो रिकॉर्डिंग जो करते हैं, डिवाइस के अंदर ये लगाने के लिए काम आती है। ये रही। और अगर मैं बात करूं ट्रबल शूटिंग की, तो अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो ये इसकी जो बुक है वो आप पढ़ें। अगर आपके फ़ोन से कनेक्ट नहीं हो रही है केबल, देखने के लिए आप ये वाली बुक ज़रूर पढ़ें। तो इसमें सब कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी है, प्रॉब्लम्स यहाँ लिखे हैं, सॉल्यूशन ये लिखा है। फॉर स्मार्टफोन, जो स्मार्टफोन में केबल लगेगी और टैबलेट में लगेगी, मैकबुक में लगेगी, वो 3.5 mm की फ्लेक्सिबल, इट्स मीन इन दिस। और अगर आपको दूसरे से कोई कनेक्ट करनी है, स्टेट केबल, जैसे अदर डिवाइस में आपको कनेक्ट करनी है, तो आप ये वाली केबल यूज करोगे। आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी और मैंने जो जो चीज़ समझाई आपको वो समझ आई होंगी। और अगर आपको और भी चीज़ों में जाके प्रॉब्लम आ रही है तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे कनेक्ट कर सकते हो, sale@boyamic.com। जो मेरी आवाज़ होगी वो दूसरे वाले माइक से होगी। अभी फ़िलहाल जो है मैं बोया का छोटा माइक जो है उससे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब जो है जिसकी मैंने अनबॉक्सिंग अभी की है, तो वो उस माइक से, बोया MM1 माइक से रिकॉर्ड करूँगा। तो नेक्स्ट आवाज़ जो होगी वो बोया MM1 की होगी। अभी फ़िलहाल जो है मैंने बोया का MM1 माइक जो है वो कनेक्ट कर लिया अपने डिवाइस से, और इस डिवाइस को मैं अपने फ़ोन से कनेक्ट कर रखा हूँ, और जो शूट कर रखे हैं वो कैमरे से है। तो फिलहाल जो इसकी साउंड आ रही है पेयर कर सकते हैं मेरे पहले बोया माइक से और बोया MM1 माइक से। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, अनबॉक्सिंग मेरी अच्छी लगी हो इस चैनल के ऊपर, तो प्लीज़ लाइक कर दें, कमेंट करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो चलो मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलता हूँ, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं कुछ खास टॉपिक एक उठाऊंगा और उस पर बातचीत करेंगे। तो चलो देखते हैं कि क्या करते हैं। और जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था, हम टैग लाइन जो है वो लेने वाले हैं। तो फिलहाल नेक्स्ट वीडियो के अंदर वो मैं आपको बताऊंगा वो टैग लाइन क्या है। तो तब तक के लिए बने रहे हमारी वीडियो में। चलते हैं, बाय बाय।